हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे हमेशा। दोस्तों ये मेरे पास कार का जो एम्पलीफायर होता है, प्रोफेशनल एम्पलीफायर है क्लासिक में। इसमें समस्या क्या आई है, स्पीकर का जो है वो साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। कस्टमर ने कहा सर इसे रिपेयर कर दो, इसमें जो है मुझे बता दो करने से पहले। अब जो भी है देखेंगे दोस्तों, इसमें क्या होता है, ये 4 चैनल का एम्पलीफायर होते हैं हमारे जो कंपनी के होते हैं ज़्यादातर। 4 चैनल का एम्पलीफायर होता है क्योंकि इसके अंदर जो आईसी लगी होती है वो 4 चैनल की होती है। और इसमें बहुत सिंपल सिस्टम होता है, अभी आपको दिखाऊंगा। वैसे इसको चेक करने के लिए यहाँ पे जो येलो वाला और रेड वाला उसको एक जगह मिक्स करना होता है, मतलब मिलाना होता है, और ब्लैक वाले को अलग रखना पड़ता है, और 12 वोल्ट इसमें देनी होती है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। पॉजिटिव यहाँ पे हम फ्यूज़ वाली लाइन पे दे देंगे, फ्यूज़ इसका ओके है, और निगेटिव हम यहाँ पे दे देंगे, और स्टैंड बाय से इसे ऑन करेंगे। देखिए 12 वोल्ट है वहाँ पे, ठीक है, वायर सही लगे हुए हैं। स्टैंड बाय से रिलीज़ करने के लिए इसे बटन प्रेस करेंगे। देखिए वेलकम आ गया, एफएम मोड पे सबसे पहले आ गया। तो अभी हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों, इसमें स्पीकर कनेक्ट कर लेते हैं और इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं, ब्लूटूथ पे ले जाके, और अभी आपको चला के दिखाएंगे। देखते हैं क्या रेस्पॉन्स रहता है इसका, क्या नहीं। देखिए वॉल्यूम आपके सामने मैं बिल्कुल कम करके देखता हूँ, फिर उसके बाद बढ़ाऊँगा भी, ठीक है। पहले से मैं ब्लूटूथ मोड पर लाता हूँ, लगाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे स्पीकर का कनेक्शन कर लिए हैं दोस्तों। देखिए कोई से भी 2 वायर में जोड़ लीजिए सेम कलर में, ठीक है ना, सेम कलर में। जैसे यहाँ पे अगर दोस्तों ब्राउन ब्राउन है तो दोनों ब्राउन ब्राउन में। देखिए हमने यहाँ पे जोड़ रखे हैं, आप देख सकते हो दोनों कलर सेम है। और दोस्तों यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन है, और अभी मैं सॉन्ग प्ले करता हूँ। जब सॉन्ग प्ले होते हैं इक्वलाइजर इसमें लाइनिंग ऊपर नीचे होती है। देखिए सॉन्ग प्ले हो चुका है, इक्वलाइजर चलने लगी। अब वॉल्यूम बढ़ाता हूँ, देखिए 45, 46, 51 तक पहुँच गई, लेकिन इसमें दोस्तों कोई भी साउंड नहीं है। अब मैं दूसरे चैनल पे देखता हूँ, इसमें 4 चैनल होते हैं। ये देखिए इस पे वाइट वाले पे भी, जो वाइट से दूसरा है ब्लैक, उस पर कोई साउंड नहीं है। ये देखिए पर्पल पे भी कोई साउंड नहीं है। तो दोस्तों इसमें क्या हुआ होगा, इसमें क्या रीज़न ना होगा, तो मैं अभी आपको खोल के दिखाऊंगा क्या इसके अंदर सिस्टम रहता है, कैसे इसको रिपेयर करना रहता है। दोस्तों हमारे चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा चार्ज नहीं लगता है, इंडियन चैनल है, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है आपको, क्योंकि कमेंट का रिप्लाई मिल जाएगा आपको दोस्तों जल्दी। और दोस्तों आप अगर बंदे जो भी काम सीखना चाह रहे हो तो हमारे चैनल पे जाके सीख सकते हो, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड करीब करीब सभी वीडियो हमारे चैनल पे मिलती हैं। जैसे एसी की पीसीबी हुई, एयर कंडीशनर की स्प्लिट हुआ, नॉन स्प्लिट हुआ, विंडो हुआ, मतलब हर तरह के एसी की, फ्रिज की पीसीबी, और तुम्हारी एलईडी टीवी की पीसीबी हुई, और एलईडी बल्ब हुए, सेटअप बॉक्स हुआ, एलईडी टीवी हुए, मतलब काफ़ी सारे आइटम हमारे चैनल पे रिपेयरिंग सिखाई जाती है, और बहुत ही आसान तरीके से सिखाया जाता है। और किसी भी तरह का होम थिएटर हो, कैसा भी एम्पलीफायर हो, डीजे का बड़ा छोटा, क्योंकि हमारी फुल टीम है, वर्क करती है, तो हम वीडियो शूट करते हैं, जो भी होता है बिल्कुल जेन्युइन तरीके से आपको दिखाते हैं और आपके सामने पेश करते हैं, आपको बिल्कुल फ्री में ज्ञान बांटते हैं। तो दोस्तों ऐसा चैनल आपको कहीं नहीं मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों हम पंखे तक का भी काम यहाँ पे करते हैं, पंखा, मोबाइल वगैरह, ये सभी चीज़। और ये दोस्तों प्रोफेशनल तरीके से किया जाता है, ऐसे कोई लुल्लू पंची का काम नहीं है कि छोटा मोटा काम है या ऐसे ही कर दिया। एक बार कर दिया तो एकदम जेन्युइन तरीके से करके देते हैं, बिल्कुल जो सही तरीका होगा, कोई जुगाड़बाजी नहीं लगानी होती, बिल्कुल जो जेन्युइन तरीका होता है वो बताते हैं, और बिल्कुल जो सटीक जानकारी है वो मिलती है हमारे चैनल पे, क्योंकि यही दोस्तों खास बात है। कोई ऐसा नहीं है कि आज ये बता दिया जो बता दिया, जो भी होगा जेन्युइन बताएंगे, कोई भड़काऊ चीज़ें नहीं होंगी, ना भड़काऊ थंबनेल होगा कि क्लिक करने के लिए आपको ज़बरदस्ती कहा जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमारा चैनल मैनेज करा जाए। तो दोस्तों हम इसके बैक पैनल के यहाँ पे सभी पेज खोल लेते हैं अभी। और बैक पैनल के पेज खोलने के बाद इसमें क्या होता है दोस्तों, बैक पैनल पे आपकी आईसी माउंट होती है एक हीटसिंक पे, ठीक है, उसके बाद कुछ कैपेसिटर, और उसके बाद में एक फ्लक्स केबल लगा दिया जाता है। उसमें क्या होता है दोस्तों, आगे का पैनल से सिस्टम होता है। तो पैनल सिस्टम ज़्यादा ख़राब नहीं होता। देखिए ये निकालते ही फ्लक्स केबल आगे से निकल चुका है, तो ये इसका फ्लक्स केबल है। तो यहाँ पे दोस्तों सीधा हमारा सबसे पहले, अगर ऐसी कंडीशन आपके सामने फंसती है तो आपको क्या करना है, आईसी को खोल के देखना है, आईसी फटी तो नहीं है, या आईसी में लीकेज तो नहीं है, मतलब आईसी ओवरहीट तो नहीं हो रही है वोल्टेज देने पे, मतलब लाइन इसमें कनेक्ट करने पे। तो समझिए दोस्तों आपकी आईसी जा चुकी है। देखिए अब आईसी का ख़राब होने का रीज़न क्या होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आपके स्पीकर के वायर हैं, अगर किसी वजह से उसमें कोई बैटरी के वायर जोड़ दे तब ख़राब हो जाएगा। अगर वे वायर बैटरी पे ना जुड़ के वे वायर बॉडी पे टच रह जाएं तब ख़राब हो जाएंगे आईसी। अगर दोस्तों आपके आउटपुट के स्पीकर जो लगे हुए हैं उसमें कोयल ख़राब हो चुकी है, या ज़्यादा डैमेज हो चुकी है, शॉर्ट सर्किट हो चुका है,
या ओवरहीट पे चल चुकी है, वो तब आईसी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि ये आईसी इतनी सेंसिटिव रहती है, बहुत जल्दी ख़राब होने के चांस रहते हैं। वैसे तो ये आईसी होती नहीं है ख़राब, लेकिन दोस्तों अगर ऐसी कंडीशन बनती है जैसी मैंने बताई है, उसमें हो जाएगी ख़राब, क्योंकि ये आम बात है। तो मैं अभी इसका आपको नंबर भी दिखाऊंगा सही तरीके से, आईसी का नंबर क्या है और किस नंबर की आईसी है, क्या दिखा है इस पर। यहाँ पे 7388 आईसी लगी हुई है, 7388। तो मुझे अगर इसमें लग रहा है दोस्तों एक बाल बराबर निशान बना हुआ है, ऐसा लग रहा है जैसे कि आईसी हमारी फटी हुई हो। तो अभी हम बिल्कुल स्पष्ट रूप से देखेंगे। पहले इसका फ्लक्स केबल को लगाते हैं और उसके बाद देखें, फ्लक्स केबल आपको सीधा लगाना है, ये देख लेना है किधर से सीधा बैठ रहा है। तो दोस्तों हमें क्या करना होगा, आईसी को चेक करना होगा। आईसी को चेक करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, केबल को एक तो सही तरीके से लगाएंगे। केबल अगर आपका सही लगा होगा तो डिस्प्ले में लाइन आ जाएगी, अगर उल्टा लग रहा हो तो लाइन नहीं आएगी। और ये चीज़ आप छोड़ दीजिए कि फूक जाएगा, फूकेगा नहीं, आप बेफिक्र रहिए। दोस्तों अब आपको करना क्या है, जब ऐसी समस्या बनती है, साउंड नहीं आता है, आपने देख लिया फ्लक्स केबल भी हमारा सही है, मतलब ये जो पित्ता जो है बिल्कुल ये सही है, हमारे पीसी में कोई आपको फॉल्ट नहीं लग रहा। तो आपको क्या करना है, स्पीकर कनेक्ट रखना है चारों चैनल पे से किसी एक चैनल पे, ठीक है। जैसे इसमें 4 चैनल होते हैं, वाइट वाइट अलग, ब्राउन ब्राउन अलग, कुछ इस तरह से। तो दोस्तों किसी एक चैनल पे स्पीकर कनेक्ट कीजिए और आपकी आईसी पे आपको वोल्टेज चेक करनी है, आपकी आईसी पे वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही है, और आपके स्पीकर के आउटपुट जो है उसमें वोल्टेज तो नहीं जा रही हैं। तो ये चीज़ें चेक करनी है, वो चीज़ मैं अभी प्रैक्टिकली दिखा दूंगा। जब आपको ये कंफर्म हो जाए कि इसमें हमारी वोल्टेज जा रही है आईसी में, लेकिन आउटपुट फिर भी नहीं आ रही, तो समझिए दोस्तों आईसी 100% ख़राब है। उसमें क्यों ख़राब है मैं वो बता देता हूँ। क्योंकि जो फ्रंट कार्ड होता है वो ऑडियो से रिलेटेड कोई समस्या इसमें नहीं आती है अभी तक का। दोस्तों 8-11 कम से कम भी 11-12 साल हो गए इनको रिपेयर करते हुए। हमने जो एक्सपीरियंस लिया है, इनके जो कार्ड होते हैं वो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, क्योंकि उन पे 1K की रेजिस्टेंस काफ़ी सारी लगी होती हैं, अदर वैल्यू की भी लगी होती हैं, जिससे कि अगर आपकी आईसी भी ख़राब हो जाती है, रिवर्स में जो है ना वहाँ पे वोल्टेज नहीं जाएंगी और कार्ड ख़राब नहीं होगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है, आईसी अगर कोई भी आपका साउंड नहीं आता है, आपने देख लिया वोल्टेज ओके है, तो दोस्तों आपकी आईसी ख़राब है। और ये आईसी दोस्तों थोड़ी सी कॉस्टली होती है। कस्टमर अगर कहता है तो डालने को तो डाल सकते हो, नहीं कहता तो कोई बात नहीं, उसे वापस भी दे सकते हो। और आईसी आसानी से मिल जाती है मार्केट में, ऐसा नहीं है कि मिलेगी ही नहीं। तो अभी सेट को ऑन करके देखेंगे। अभी ये सेट शायद ऑन नहीं हो रहा, यहाँ पे फ्लक्स उल्टा है, मैं इसे सीधे तरफ से लगाऊँ, क्योंकि ये इस तरह से रखा होना चाहिए था। तो मैं इसे यहाँ पे पलट लेता हूँ, तो इसको मैं सीधा लगा देता हूँ। दोस्तों गलती हो जाती है, क्योंकि अक्सर दोस्तों काम करते हैं तो कोई ना कोई मिस्टेक हो जाती है, पर मिस्टेक भी थोड़ा दोस्तों संभल करनी चाहिए, क्योंकि कुछ मिस्टेक ऐसी होती हैं थोड़ा ध्यान से रखना होता है। कुछ मिस्टेक होती है कि दोस्तों कोई बात नहीं, उल्टा लग गया तो ना चलेगा, सीधा चलेगा चल जाएगा। कुछ ऐसी मिस्टेक होती हैं उल्टा लगने पे वो ख़राब हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है आपको। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एम्पलीफायर ऑन हो चुका है, इसमें डिस्प्ले आ चुकी है, ऊपर से लाइट पड़ी हुई है, इसलिए दोस्तों थोड़ा डिस्प्ले में कम चमक रहा होगा, कैमरा ऊपर की तरफ है। यहाँ पे देखिए हमने सेट को पावर दे रखी है, और यहाँ पे जो स्पीकर के वायर है वो कनेक्ट है। हम ब्लूटूथ पे ले जाते हैं और सॉन्ग प्ले करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा कोई भी साउंड नहीं आ रहा फ़िलहाल, अभी दिखाएंगे। ब्लूटूथ ऑन है, यहाँ पे वॉल्यूम भी फुल कर लेता हूँ और मैं मोबाइल में सॉन्ग प्ले करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सॉन्ग प्ले हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, आपको मल्टीमीटर लेना है। देखिए ऑडियो की पिनों पे भी इस तरह से लगाने में कोई हमिंग नहीं आ रही। देखिए बीच वाली पिनें इसकी ऑडियो की होती है जहाँ इनपुट देते हैं, वरना अगर दोस्तों यहाँ पे आईसी का इश्यू नहीं होता तो दोस्तों ऑडियो की पिनों पे हाथ लगाने पे वोल्टेज वहाँ पे वोल्टेज नहीं, मतलब हाँ स्पीकर जो है हमिंग करने लगता, पी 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 इस तरह करने लगता। वो करता है जब आपका लाइन कनेक्टेड ऑन हो उस समय पे करेगा, लेकिन जिस समय पे कार्ड आगे से ऑफ होगा उस समय पे नहीं करेगा, क्योंकि वो ग्राउंड कर देगा ऑडियो को। तो हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी पे लगाएंगे और एक प्रोब ग्राउंड की लगाएंगे। और दोस्तों स्पीकर ही की पिनों हैं, जो स्पीकर की जो 8 पिनें हैं उन पे देखेंगे कहीं पे आउटपुट की जो वोल्टेज तो नहीं जा रही है उसमें, 10-12 या 1-2 जितनी भी हैं वो वोल्टेज तो नहीं जा रही हैं। तो मल्टीमीटर की प्रोब एक ग्राउंड पे लगाई, तो हम पहले आईसी पे भी चेक करेंगे वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही है। तो आईसी पे चेक करने के लिए जहाँ पे हमने निगेटिव प्रोब लगा रखी है उससे तीसरी पिन इसकी पॉजिटिव की होती है 12 वोल्ट की, वो आप पिन आउट से देख सकते हो।
जैसे देखिए यहाँ पे पूरी 13 पॉइंट कुछ वोल्ट आ रही है, मतलब जितनी आनी चाहिए सही है। स्पीकर के आउटपुट पे देख लेते हैं। देखिए 1.2 वोल्ट मिल रही है, इस पे भी देख लीजिए 1 पॉइंट कुछ के आसपास। ये देखिए इधर आ जाते हैं, कुछ पॉइंटों पे दोस्तों आउटपुट में वोल्टेज मिल रही है। तो इससे हमारे साफ साफ जाहिर क्या होता है, हमें क्या पता लगता है कि इसके स्पीकर के वायर जो हैं दोस्तों शॉर्ट रहे हैं या इसमें डीसी दी गई है। तो यहाँ पे देखते हैं, अभी वोल्टेज वगैरह देखते हैं। देखिए आईसी की पिनों पे देख लेते हैं। देखिए आईसी पे वोल्टेज आ रहे हैं, निगेटिव लगाता हूँ और पॉजिटिव आईसी के प्लस वाली पिन पे। तो देखिए वीसीसी की पिन पे मैंने अगर आईसी के लगाया तो देखिए वोल्टेज यहाँ पे करेक्ट आ रहे हैं। तो इसका मतलब दोस्तों आईसी पे वोल्टेज जा रहे हैं और ऑडियो भी जा रही है, लेकिन ये आउट नहीं कर रही है। तो इसका मतलब दोस्तों आईसी हमारी ख़राब हो चुकी है। अगर ये कस्टमर कहता है तो दोस्तों आईसी इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास ऐसा फॉल्ट आता है तो आईसी डाल के 100% आपका क्लियर हो जाएगा। ये आईसी दोस्तों हमारी ख़राब हो चुकी है। अगर आईसी ख़राब नहीं होता, स्टैंड बाय रिलीज़ करने के बाद दोस्तों ऑडियो की पिनों पर अगर हम हाथ लगाते तो थोड़ी सी हमिंग करता है स्पीकर के साथ। तो दोस्तों वो ऐसा कुछ भी नहीं है। और आईसी में बाल भी आया हुआ है, यानी कि फटने का बाल भी आया हुआ है। और दोस्तों हमारी वोल्टेज भी ओके आ रही है और स्पीकर के आउटपुट में वोल्टेज भी आ रही है। तो ये सभी चीज़ें जो इसमें दिखा रखी है आउटपुट में वोल्टेज है वो एक गलत है, ये आनी नहीं चाहिए थी, बिल्कुल 0 आनी चाहिए। तो इसका मतलब दोस्तों हमारी आईसी ख़राब हो चुकी है। इस आईसी को हम चेंज कर देंगे। इस आईसी का नंबर मैंने बता दिया 7388 CD 7388। ये आईसी आराम से मिल जाएगी मार्केट में, आप डाल के दे सकते हो कस्टमर, जिस हिसाब से आप सर्विस चार्ज जोड़ के प्राइस बता सकते हो और आपका एम्पलीफायर बिल्कुल ओके हो जाएगा। दोस्तों आईसी को डालना बहुत ईजी है, वो मैंने आपको बता रखा है। दोस्तों आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें। अगर कस्टमर कहेगा तो हम डाल देंगे। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।